हेलो गाइस, जर्मन ब्रांड का न्यू कंपनी लॉन्च हुआ है लिबेर बोल के। 20 ईयर्स कंप्रेसर वारंटी और फुट प्रेस ओपन डोर। देखिए, प्रेस करते ही डोर ओपन होता। डीप फ्रीजर बॉक्स भी बड़ा रहता, देखिए आप। और फास्ट कूलिंग डीप फ्रीजर बॉक्स रहता। वेजिटेबल फ्रेश बॉक्स, मॉइस्चर कंट्रोल रहता है इसमें। कोई नॉर्मल 1 2 3 स्पीड, विंटर मानसून समर।